क्या आप मानोगे जब मैं आपको बताऊंगा कि पुणे से सिर्फ 2 और मुंबई से 3 घंटे दूर है एक ऐसी जगह जहां आपको वीकेंड्स पे ना भीड़ मिलेगी, ना ही ऐसी हरकतें करने वाले लोग मिलेंगे, तो सिर्फ ऐसे नज़ारे और शांति। अब जगह का नाम जानने से पहले आप इस शॉर्ट को इन दोस्तों के साथ शेयर कर दो जो आपको कहीं नहीं लेके जाते, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि ऐसी जगहें मैं आपके लिए लेकर आता रहूंगा। इस जगह की और डिटेल्स चाहिए तो चैनल पे पूरा व्लॉग अभी देखिए। और रही बात जगह के नाम की, वो है खंडी।